मैं मनोज देवदर्द गालिप के सहर आगरासे वो कुछ इस तरह मेरे दर्द पर मरहम लगा देती है जक्म को वक्त से पहले सुका देती है उसे आइस क्रीम पसंद थी मुझे सर्दियां अच्छी लगने लगी उसे पाहड पसंते मुझे बादियां अच्छी लगने लगी उसे दरक्त पसंते मुझे कलियां अच्छी लगने लगी उसे समंदर पसंते मुझे कस्तियां अच्छी लगने लगी उसे बीड पसंती उसे बीड पसंती, मुझे बस्तियां अच्छी लगने लगी, उसे सितारे पसंते, मुझे फुल जड़ियां अच्छी लगने लगी, उसे रेल पसंती, मुझे पट्रियां अच्छी लगने लगी, उसे बातें गोल गोल पसंती, मुझे जलेबियां अच्छी लगने लगी, उ उसे मेरे दोस्त पसंते, मुझे उसकी सहेलियां अच्छी लगने लगी, उसे सायर पसंते, मुझे सायरियां अच्छी लगने लगी, उसे आइस क्रीम पसंती, मुझे सरदियां अच्छी लगने लगी. कई सेर मिलकर एक गजल बनती है सच्चे आसिकों से ही तो सायरों की नसल बनती है कई रात मुकंबल हिजर काटना पड़ता है तब जाकर कहीं एक तारी के वसल बनती है कुछ तो यूँ भी जाता नहीं मैं खाने में सराब कभी नापकर पीता नहीं पहमाने में हमसे मत पूछो उनर हमारा हमसे मत पूछो उनर हमारा हम आसे कहें जनाब पैदा कर देते हैं हलचल बीराने में पैदा कर देते हैं हलचल बीराने में और तुम तुम क्या समझते हो यूँ ही है इसके करना तुम क्या समझते हो यूँ ही है इसके करना लोग पत्तर तक मार देते हैं एक दीवाने में बहुत बहुत सुक्रिया डोली उठाने के लिए कहार बुलाए जाते हैं खुसी की कीमत चुकानी पड़ती है गम मुफ्त में गले लग जाते हैं खुसी की कीमत चुकानी पड़ती है गम मुफ्त में गले लग जाते है दरक्तों से सीखा है मैंने जीने का तरीका जहां भी मिलती है मिट्टी दरक्तों से सीखा है मैंने जीने का तरीका जहां भी मिलती है मिट्टी वहीं लग जाते है जूटी तारीफों से सच्ची गाली अच्छी लगती है मुझको तो उर्दू भी हिंदी बाली अच्छी लगती है मुझको तो उर्दू भी हिंदी बाली अच्छी लगती है लोगों को अच्छी लगती होगी माते पर लाली पर लोगों को अच्छी लगती होगी माते पर लाली पर मुझको माते पर बस बिंदी काली अच्छी लगती है मुझको माते पर बस बिंदी काली अच्छी लगती है बीबी सुन्दर होती है फिर भी होता है अक्सर ये दीपविया बीबी सुन्दर होती है फिर भी होता है अक्सर ये सब सालों को अपनी साली अच्छी लेए बहुत बहुत सक्रिया